भुवनेश्वर वायुरे विष अणनिश्वासी हो पड़ा भुवनेश्वर प्रदूषण को टपिगला पाल्टिगला प्रदूषणर राजधानी स्थिति सांघातिक रही भुवनेश्वर लगातार भाव में वायुर मान बिगुड़ुवा देखा मिलूँ एयर क्वालिटी इंडेक्स बा वायुर मान सूचकांक आज भुवनेश्वर रही 238 AQI रही 238 काली तुलन में 1.1% बढ़ी वायुर प्रदूषण सीवियर बा भीषण रही यार स्थिति AQI प्रदूषण वर्ग में भुवनेश्वर वायुर मान 200 उपर रहिले सीवियर कैटेगरी अंतर्भुक्त बोली कहुच्छे ये परिमाण शरीर पर अत्यंत अस्वास्थ्यकर वर्तमान समय जदि भुवनेश्वर कथा कहबा ताहले स्थिति केते मात्रा रे बिगड़ी सारी लोक मैंने निश्वास प्रश्वास नबारे कष्ट अनुभव करुँच ये बाबद परिवेश विज्ञानी कौन रखिंट मत प्रथम आसतु शुणिदा आमर एक्चुअली ओडिशा रे आमे 18टा जगह एक्चुअली मॉनिटर करूछु सो गोटे गोटे से जगह अधिका भी अच्छी तो आमे ओडिशा रे मोस्टली आमर मोस्ट ऑफ द टाइम पर्टिकुलरली वही विंटर रे एयर क्वालिटी मॉडरेटली पोल्यूटेड कैटेगरी रे रहउची एंड भुवनेश्वर भी सेमती मॉडरेटली पोल्यूटेड कैटेगरी रे रहउची हमर जंती AQI टा अछि 0 to 50 रहले इट इज गुड 50 to 100 हेले सैटिस्फैक्टरी 100 to 200 हेले 200 प्लस हेले मॉडरेटली पोल्यूटेड सो आमे एक्चुअली जिते बड़े 300 रु बढ़िले जदि प्रोलॉन्ग पीरियड पर बढ़ीगला धरत लगातार 7 दिन 8 दिन जब बढ़ला देन एटा गोटे चिंताजनक विषय आउ 400 रु अधिका AQI हेले दैट्स एन इमरजेंसी सिचुएशन किसी माने हमको अधिका जमती कि दिल्ली रे जो बड़े सिचुएशन है सेटा 400 रु अधिका हेले AQI से विभिन्न कार्यक्रम